3D प्रिंटेड घर की दीवार आखिर इतनी मजबूत कैसे होती है? देखो, पहली नजर में ये दीवार काफी पतली लगती है, लेकिन असल में ये काफी मजबूत होती है क्योंकि 3D प्रिंटेड से बने ये घर लेयर बाय लेयर तैयार होते हैं और हर लेयर आपस में जुड़ी होती है, जिससे पूरा स्ट्रक्चर एक ही पीस बन जाता है। और इसमें ईंट जैसा कोई जॉइंट नहीं होता जहां से क्रैक शुरू हो सके। एंड इसके अंदर का डिजाइन भी ऐसा बनाया जाता है जो इम्पैक्ट को एब्जॉर्ब कर लेता है, इसलिए जोर से टक्कर लगने पर भी ये आसानी से टूटता नहीं है। यानी दिखने में सिंपल सा लगता है, लेकिन अंदर से काफी स्ट्रांग होता है।